जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। मेरे सभी हिमाचल वासियों से विनम्र निवेदन रहेगा, मेरा आग्रह रहेगा, जो लोग ब्यास नदी के तट पर स्थित है, ब्यास नदी में बाढ़ आ चुकी है और अभी भी बारिश कंटिन्यू है। कृपया आप सभी लोग जिनके घर ब्यास नदी के तट पर स्थित है वो लोग इस एरिया को खाली कर लें, क्योंकि ब्यास नदी में भी जो आप जल स्तर देख रहे हैं नदी का बहुत भयंकर है। पहले भी कई बार प्रशासन द्वारा चेतावनी दी गई है कि 8 और 9 तारीख को मौसम बिल्कुल ख़राब होने वाला है और ब्यास नदी का जो आसपास का एरिया है, कृपया आप सभी लोग इसको खाली कर लें। आप सभी की सुरक्षा की जिम्मेदारी हम सभी का कर्तव्य है। कृपया आप सभी लोग जो भी